चल है दोस्तों। तो हमारे पास फाइनली आ गया है वो कीबोर्ड जो मैंने स्पेशली चाइना से मंगवाया था। मंगवाना इसे यूएस से था, लेकिन चाइना से ही मिल पाया। यूएस से कोई भी अभी ऑर्डर्स या कोई भी पैकेजेस नहीं आ रहे थे। पूरा 1 महीना लगा है और ये स्पेशली मैंने चाइना में मेरा जो पर्सनल वेंडर है ड्रॉप शिपिंग का, मैंने उससे मंगवाया है। सो अब इसे अनबॉक्स करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन सी कंपनी का कीबोर्ड है जिसको इतना टाइम लग गया। कौन सा ऐसा कीबोर्ड है जो कि $100 से ऊपर, मतलब एक्चुअली मुझे शायद $110 के आसपास की जिसकी कॉस्टिंग आई है, मतलब 7,000 से ऊपर। तो इट्स अ मैकेनिकल कीबोर्ड। तो मैं इसे आपके सामने अभी ओपन करके दिखाता हूँ कि कौन सा है। बड़ा छोटा सा कॉम्पैक्ट सा है, बट इट इज़ एक्चुअली वन ऑफ दोज बेस्ट कीबोर्ड्स। अगर आप लोग मार्कस ब्राउनी MKBHD को फॉलो करते हो और उसका रीसेंट जो आपने जो उसका जो सेटअप देखा हो, उसका जो ऑफिस टूर देखा हो, तो ही एक्चुअली यूज़ दिस पर्टिकुलर कीबोर्ड पर्सनली। तो मैंने वहाँ देखा था एंड आई रियली लाइक्ड इट और आई थॉट कि क्यों ना मैं भी ये कीबोर्ड मंगवाऊँ। तो फाइनली मैंने इसे मंगवा लिया और हियर इट इज़। सी इसे ओपन करते हैं। बबल रैप है टोटली। तो चाइना से आने में इसे 15 शायद सितंबर को भेजा था इसे और चाइना से, और ये पहुंचा इंडिया में आज मेरे पास, और आज तारीख है 16 अक्टूबर। तो पूरा 1 महीना लगा। सो दिस इज़ द कीबोर्ड कीट्रॉन K2। सो सीड पैक ऑब्वियसली नहीं है क्योंकि मेरे ही सप्लायर ने इसे ओपन कर लिया था पहले। देखते हैं कि अंदर से कैसा है ये। और कस्टम्स में भी ये रुका है, तो आई एम नॉट वेरी श्योर कि वहाँ पे उन लोगों ने इसे खोला या नहीं खोला, बट आई थिंक शायद नहीं खोला होगा। सो ये रहा इसका कुछ पेपर वर्क, जो चीज़ें बता रखी हैं इसके बारे में। एंड हियर इज़ द कीबोर्ड। यप, हियर इज़ द कीबोर्ड। सो आई थिंक ये शायद मैटलिक नहीं है। आई थिंक ये शायद एल्यूमिनियम फ्रेमिंग वाला नहीं है। जो मैंने देखा था वो एल्यूमिनियम फ्रेमिंग था। मैं चेक कर लूँगा ये एल्यूमिनियम फ्रेम है या नहीं है, बट अभी तक तो मुझे प्लास्टिक ही लग रहा है। बट हियर इट इज़। अगर आपको आवाज़ आ रही हो इसकी, और इट्स अ बैकलेट कीबोर्ड। तो यहाँ से शायद ये ऑन होगा। लेट्स सी। बटन, ओके, मे बी यू कैन सी दिस बैकलेट। इसमें बहुत से पैटर्न है, मुझे कुछ नहीं मालूम अभी इसके बारे में, बट दिस लुक्स रियली हैवी ड्यूटी। और इसकी कीज़ चेंज करने के लिए एक ये जो मिला हुआ है, तो यू कैन एक्चुअली रिमूव द कीज़ बाय जस्ट गोइंग इन एंड टेकिंग आउट। तो इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। इसके साथ एक मुझे USB Type-C केबल मिली है, जो कि मैं स्ट्रेट अवे यहाँ प्लग इन कर सकता हूँ। चाहे तो मैं इसे वायर्ड फॉर्म में भी चला सकता हूँ, अदरवाइज़ मैं इनको सीधे, दिस लुक्स अमेजिंग राइट। तो इसको मैं वायर के थ्रू भी चला सकता हूँ, वायरलेस भी चला सकता हूँ, और इसे चाहे मैं विंडोज़ की तरह विंडोज़ सिस्टम पे यूज़ करूँ या मैक पे, तो मैं मैक पे यूज़ करूँगा इसे। और एट अ टाइम आई थिंक 3 डिवाइसेस के साथ इसे आप कनेक्ट कर सकते हो। और शायद यहाँ पे कोई एक शॉर्टकट की है जिसके थ्रू आप उसे मतलब चेंज कर सकते हो डिवाइसेस को क्विकली। इसके बाद इसके अंदर कुछ ये, अगर आप विंडोज़ के तरह विंडोज़ पे यूज़ करोगे तो आपको कुछ कीज़ मिली हुई हैं यहाँ पे। सो दिस लुक्स अमेजिंग। 4000 mAh की बैटरी है। ये रहा इसका, देखते हैं कि लुक एंड फील कैसे आती है। मैं थोड़ा साइड पे रखता हूँ इसको। और इट्स अ वेरी कॉम्पैक्ट कीबोर्ड, तो थोड़ा सा अलग लगेगा, बट या दिस इज़ कीट्रॉन या जो मर्जी है K2, एंड दिस इज़ माई न्यू कीबोर्ड नाउ फॉर जो भी काम करूँगा मैं उसके ऊपर। आई होप यू लाइक दिस वीडियो, सो यू नो व्हाट टू डू लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल। और मैं बाकी वीडियोज़ में आपके साथ बात करता रहूँगा। शॉपिफाई, ड्रॉप शिपिंग, फेसबुक एड्स, गूगल एड्स, एट्सेट्रा। बट अभी के लिए थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय बाय।